हेलो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे एक बढ़िया ही कफ सिरप के बारे में जिसका नाम है एम्ब्रोडिल प्लस सिरप। इसके अंदर कंटेंट की बात करें तो इसके अंदर अम्ब्रोक्जोल हाइड्रोक्लोराइड, पेप्सिडोप्राइड और क्लोराफेनामिन मेलिमेट होता है, जिसकी मात्रा 15 mg, 30 mg, 2 mg रहती है। ये 100 ml की पैकिंग में आती है। इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो 107 रुपये इसका मार्केट प्राइस रहता है। अगर किसी के कफ जम रहा है, खांसी में कफ आ रहा है, कफ वाली खांसी आ रही है, तो उसके लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप है। आप मार्केट में मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं। एरिस्टो फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा इसको बनाया जाता है। बहुत ही बेहतरीन सिरप है कफ सिरप।